थोड़ी सी गोल्डन डस्ट लेनी है आपने, और वीडियो में बात करें, थोड़ी सी गोल्डन डस्ट लेनी है, थोड़ी सी गोल्डन डस्ट आपने लेनी है, उसमें थोड़ा सा आया डालना, इसको मिक्स करना है। टेस्ट ना आएगी। जी जी। ओके, अब ये मैं थोड़ा थोड़ा इस पर करूँगी। यही आप इसी तरह पूरे केक पे भी वो साइड्स पे एजेस पे कर सकते हो किनारों पे ना। अक्सर आपने देखे हैं ना कार्ड लाइन पे हो रहा है। बिल्कुल बड़ा सा पैक है। हाँ जी, हाँ, ये तो क्रीम या किनारा ना जब फ्रीज हो जाए ना तो बस मैं आपने को बैटर बता देंगे। समझ आ गया ना?